पहाड़ों की दुनिया में आकर इन ऊंचे ऊंचे बर्फ से ढकी हुई पहाड़ियों को देखकर आपके दिल को राहत मिलती होगी ना। इनको देखकर आपका उछलने का मन करता होगा ना, और अपने सारे गम भूल जाते होंगे ना। पता है ऐसा क्यों है? क्योंकि खुदा ने इन वादियों में, इन पर्वतों में जा बजा अपनी मुसव्विरी के रंग बिखेर रखे हैं।